दोस्तों, ये सब लोग मछलियां पकड़ने के लिए लाइन में लगे होते हैं, लेकिन उनके हाथ भी मछली नहीं लगती। चलो मैं अपने बदन पे छोटे छोटे मछलियां बांध रहे हैं और पानी में चला जाता हूं ताकि बड़ी मछली छोटी मछलियों को खाने के लिए और उसे पकड़ लूं। बिल्कुल ऐसे ही हुआ। जैसे ही छोटी मछलियों को खाने के लिए बड़ी मछली आई, मैंने उसे पकड़ लिया। चलो मेरा काम तो मैं बाहर चला जाऊं। सब लोग देखकर हैरान हो जाते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को सपोर्ट करो ताकि मैं ऐसी वीडियो बना सकूं।